सो गाइस, अगर आप चाहते हैं कि आपकी नई एक्सट्रीम बाइक पर इंजन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम ना आए तो इस वीडियो को पूरा वॉच कर लेना। आपको बहुत बड़े इन्फॉर्मेशन दूंगा। गाइस, उससे पहले मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं कि अगर आपकी नई एक्सट्रीम पर आपको लग रहा है कि थोड़ा बहुत चलाने के बाद यानी 2400-2500 किलोमीटर चलाने के बाद आपको लग रहा है कि आपका बाइक से यानी आपके बाइक के इंजन से आपको लग रहा है कि थोड़ा बहुत साउंड आ रहा है, ठीक है, तो उसको आप कैसे ठीक करेंगे वो आपको मैं वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। पहले जिन जिन भाइयों ने एक्सट्रीम लिया है उनका बाइक का इंजन अभी ठीक है, लेकिन गाइस अगर आप ये गलतियां करते हो तो आपकी बाइक से भी साउंड आ सकता है, वो भी बहुत ज़्यादा। गाइस यार, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपका भाई है ना, आपका भाई सब कुछ बताएगा कि इसको कैसे ठीक रखना है, ठीक है, आपका भाई बताएगा। देखो गाइस, नई बाइक पर यानी आपकी नई एक्सट्रीम पर तीसरी सर्विस नहीं हुआ ना, तो आप ये गलती बिल्कुल भी मत करिए। देखो गाइस, गलती ये है कि 1 2 3 गियर पर, ठीक है, ये जो तीनों के तीनों गियर होते हैं ना, वो 1 नंबर गियर 2 नंबर गियर, अगर इन तीनों गियर में से आप अगर गाड़ी को तेज़ भगा के लेके जाते हो, यानी जब आप स्टार्ट देकर घर से निकलते हो या फिर किधर किधर भी जाते हो, जो लौंडे नए नए बाइक लेता है उनका यानी कोई एक्सपीरियंस नहीं होता कि बाइक को कैसे लेकर जाए, यानी एक्सेलेटर का कोई एक्सपीरियंस नहीं होता, ठीक है। तो वो जो मेरा कहने का मतलब था कि फर्स्ट गियर, सेकंड गियर और थर्ड गियर, ठीक है। सो फर्स्ट गियर में तुम थोड़ा सा रन करने के बाद जब सेकंड गियर डालते हो, सेकंड गियर डालने के बाद आपको यानी नए नए लॉन्डो में क्या एक दिक्कत आती है कि वो छन से बाइक को निकलता है, यानी एक्सीलेटर ज़्यादा रैप देता है एक्सीलेटर को, और गाड़ी के इंजन से बहुत ज़्यादा साउंड आता है, ठीक है। तो वो चीज़ आपको बिल्कुल नहीं करना है। अगर आपकी नई बाइक का इंजन बिल्कुल सही रखना है तो थर्ड सर्विसिंग ना होने तक ज़्यादा गाड़ी को फर्स्ट सेकंड थर्ड गियर पे ज़्यादा रैप मत दो। मेरा मतलब है ज़्यादा एक्सीलेटर मत दो, स्मूथली गाड़ी को रन करो, ठीक है, नहीं तो हो सकता है बाद में आपकी इंजन से साउंड आ सकता है। चलो मैं अभी गाड़ी को स्टार्ट करके आपको सुना देता हूँ कि आपको एक्सीलेटर कितना देना है और कितना नहीं देना है, ठीक है। चलो मैं अभी स्टार्ट करके आपको दिखा देता हूँ। न्यूट्रल पे है, अभी स्टार्ट करने वाला हूँ। अभी मेरा गाड़ी स्टार्ट हो गया है। देखो अभी मैं रैप दे रहा हूँ, ठीक है, कितना देना है। अरे देखो, ये लिया, फर्स्ट न्यूट्रल पे है गाड़ी। बस आपको रैप इससे इससे बिल्कुल ज़्यादा नहीं देना है। ये जो हो रहा है इससे बिल्कुल ज़्यादा नहीं देना है। आप इतना ज़्यादा मत दो, इतना ये वाला, ये जो ये देख रहे हो आप, ये जो आरपीएम यानी हमारा जो आरपीएम है वो मैक्स नहीं जाना चाहिए। इतना यानी आरपीएम 8 से ज़्यादा बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। चलो मैं अभी इसको बंद कर देता हूँ। तो गाइस आपने देख लिया, ठीक है, आपको रैप बस इतना ही देना है, उससे ज़्यादा नहीं देना है, वरना इंजन में प्रॉब्लम आ सकता है, ठीक है। आपको मैंने सुना के दिखा दिया। सो गाइस यार, जो भी हो जाए, गाड़ी आप सेकंड गियर पे ज़्यादा रैप दे के मत चलाओ, यानी एक्सेलेटर आप ज़्यादा मत दो सेकंड गियर पे। सेकंड गियर पे वो जो लोग करते हैं ना, किसी की कोई कोई बंदा ऐसा होता है कि सेकंड गियर पे देते ही गाड़ी को छन से निकल देते हैं। आप ऐसा बिल्कुल भी मत करो। आपके नए गाड़ी पर अगर आप ऐसा करोगे तो उससे इंजन में बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा, ठीक है। नई गाड़ी को ज़्यादा मत दहाड़ो, ठीक है। बस तीसरा सर्विसिंग होने दो, पहला दूसरा तीसरा सर्विसिंग हो जाने दो, ठीक है। उसके बाद गाड़ी को दूसरे तीसरे गियर पे ज़्यादा भगाओ, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। लेकिन तीसरे सर्विसिंग ना होने के बाद भी अगर आप सेकंड गियर, फर्स्ट गियर, थर्ड गियर पे ज़्यादा रैप दे के भगाते हो तो आपके इंजन में हो सकता है प्रॉब्लम आ सकता है। किसी किसी बंदों में ये प्रॉब्लम हो जाता है कि पहले से ही उनका वाइब्रेशन हो रहा है या 1 2 दिन चलाने के बाद भी हो रहा है, ठीक है, या फिर हो जाता है कोई कोई रैप दे के भी नहीं चलाता फिर भी उन लोगों का हो जाता है। वो प्रॉब्लम कंपनी से ही हो सकता है, ठीक है, गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन किसी किसी गाड़ी में नहीं होता है। जैसे कि मेरे गाड़ी पर ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं था और अभी भी नहीं है, और उसको कैसे ठीक रखना है वो भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। बस वीडियो को एक लाइक कर देना। देखो गाइस, एक और बात बोलना चाहता हूँ कि 125 का किंग गाड़ी है, ठीक है, बहुत अच्छा माइलेज देता है, बहुत सही गाड़ी है, पिकअप भी बहुत अच्छा है, लुक्स के मामले में तो एक नंबर डेविल है, ठीक है। तो इसको आप ध्यान से रखिएगा, ठीक है। ज़्यादा पेट्रोल डालिए, चलाइए, लेकिन पहला सेकंड तीसरा गियर पे, सेकंड गियर पे तो बिल्कुल मत ज़्यादा रैप देके चलिए, ठीक है। जितना भी इंजन साउंड रिलेटेड जितना भी प्रॉब्लम हुआ है वो सब सेकंड गियर के वजह से ही हुआ है, ठीक है। सेकंड गियर आप ज़्यादा दे के मत चलाइए, ठीक है। स्मूथली गाड़ी को रन कीजिए, थर्ड गियर दीजिए, उसके बाद थोड़ा सा स्मूथ रन कीजिए, फोर्थ गियर दीजिए, फिर दबा के चलाइए। लेकिन पहले गाड़ी का अगर सेकंड सर्विसिंग नहीं हुआ ना तो उसको ज़्यादा रैप भी मत दीजिए, ठीक है। थर्ड सर्विसिंग होने के बाद जितना मर्ज़ी गाड़ी को दहाड़िए, चलाइए,
उतना कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन फर्स्ट टाइम अगर आप ऐसे चलाएंगे तो गाड़ी में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। सो गाइस, पहले मैंने बोला था वीडियो के शुरू में ही कि अगर किसी गाड़ी में ये प्रॉब्लम हो रहा है कि इंजन जब बहुत ज़्यादा ही साउंड कर रहा है तो उसको आप कैसे ठीक करेंगे। देखो गाइस, उसको तो मैं बोलकर आपको ठीक नहीं करवा सकता, लेकिन मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूँ कि आप सर्विस सेंटर जाइए, उनसे बोलिए, उनसे कांटेक्ट करिए। कांटेक्ट करने के बाद देखिए वो क्या बोल रहा है, सर्विसिंग करवाइए गाड़ी को और ज़्यादा रैप देकर मत चलाइए, ठीक है। तीसरा सर्विसिंग होने दीजिए, गाड़ी को 30,000 रन कंप्लीट होने दीजिए, उसके बाद ही गाड़ी को ज़्यादा रैप देकर चलाएं। नई नई गाड़ी पर अगर आप ऐसे चलाएंगे तो गाड़ी का इंजन बिल्कुल सही नहीं रहेगा भाई। मेरा जितना एक्सपीरियंस था आप लोगों को बता दिया। बाकी गाइस, आप लोग सब्सक्राइब करके रखिए, बाइक रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन हो मैं आपको दूंगा, ठीक है। छोटा मोटा क्रिएटर हूँ भाई, सब्सक्राइब करके रखना और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन करके रखना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, पीस आउट।